तो नमस्ते दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। अगर आप ये वीडियो यूट्यूब में या फेसबुक में देख रहे हैं तो आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पे। तो आज का वीडियो मैंने थोड़ा लंबा बनाया है। थोड़ा मेरा मन कर रहा था कि थोड़ी लंबी वीडियोस भी डालूँ इसमें। तो आज पहले मैं रनिंग करने गया था। रनिंग के बाद करीबन 2 किलोमीटर दौड़ने के बाद ये एक डॉग है हमारे ऊपर पे, तो ये मेरे पीछे पीछे लग जाता है, परेशान कर देता है। कभी कभी कोशिश कर रहा था कि इसको मैं फ्रेम में ना दूँ, लेकिन बार बार ये आ जाता था। तो कोई बात नहीं, वापस आते वक्त थोड़ा सा साइड हो गया था वो। और अब मंदिर जाके वर्कआउट करता हूँ। हमारे यहाँ का मंदिर निंगला देवी का मंदिर है, माँ दुर्गा का, उनका ही कोई रूप है। तो अभी यहाँ काफ़ी चीज़ें हैं वर्कआउट करने के लिए, वेट्स वगैरह। हो गई। सो इट्स बीन एन ग्रेट जर्नी फॉर मी। 2025 बहुत ही क्रेजी ईयर रहा मेरे लिए और बहुत मज़ा आ रहा है विंटर आर्क चैलेंज पूरा करने में। पिछले साल 31 के दिन एक डिसीज़न लिया था मैंने कि हाँ, अगला साल जो आने वाला है, इस साल मैं सारे अपने डिस्ट्रैक्शन, जो भी एडिक्शन, जो भी चीज़ें हैं, सब दूर करूँगा। और काफ़ी टाइम तक अचानक लिया हुआ डिसीज़न ऐसे काम भी नहीं करता है ना, तो टाइम लगा। करीबन 5-6 महीने डिस्ट्रैक्ट रहा मैं इन चीज़ों में, कभी कभी डिस्ट्रैक्ट होते रहा बीच बीच में। लेकिन जब से मैंने विंटर आर्क शुरू किया है चैलेंज, तो क्रेज़ी है गाइस, बिल्कुल इतना डिसिप्लिन आ गया मेरे अंदर। मैं सच में अपनी तारीफ़ नहीं कर रहा हूँ, लेकिन इट्स बीन एन ग्रेट जर्नी फॉर मी। ये एक एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ मैं अपना। काफ़ी मज़ा आ रहा है विंटर आर्क में। और मेरे अकॉर्डिंग सभी को लेना चाहिए विंटर आर्क चैलेंज ना। कोई भी चैलेंज, नाम का ही फ़र्क है, आप कभी से भी शुरू कर सकते हैं विंटर आर्क ये वगैरह। अब विंटर आर्क का ये मतलब भी नहीं है कि ना जैसे ही गर्मियाँ शुरू होंगी ये सारी चीज़ें हम भूल जाएंगे, नहीं, ये सारी चीज़ें हमारे साथ रहेंगी। तो बहुत मज़ा आ रहा है गाइस इसमें। और वर्कआउट शुरू करता हूँ।
वर्कआउट कंप्लीट कर दिया अभी और कंप्लीट एग्जॉस्ट हो गया हूँ। आज तो बहुत ज़्यादा वर्कआउट हो गया भाई, मज़ा आ गया था कहीं ज़्यादा। सो गाइज़ विंटर आर्क एक ब्लेसिंग की तरह साबित हुआ। ये चैलेंज लेकर बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है और माइंड एकदम शांत है, कोई स्ट्रेस नहीं हो रहा अब। बाकी तो चलते रहेगा लाइफ में। सो गाइज़ ये वीडियोस आपको कैसी लग रही हैं? अगर आपको ये पसंद आ रही है तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए। नमस्ते दोस्तों।